एक जंगल में एक नन्ही गिलहरी रहती थी जिसका नाम था निब्बल्स। निब्बल्स बिल्कुल आम गिलहरी जैसा था। बस एक फर्क था, जब भी वो छींकता कुछ जादुई होता। एक दिन निब्बल्स अपने लिए अखरोट जमा कर रहा था। अचानक उसे छींक आ गई। वो बोला, आ आछू, और धड़ाम सारे अखरोट पॉपकॉर्न में बदल गए। निब्बल्स हैरान रह गया और फिर मस्ती से पॉपकॉर्न खाने लगा। तभी निबिल्स की मुलाकात हुई उसके दोस्त स्ट्राइपी स्कंक से। स्ट्राइपी के साथ बात करते करते निबल्स को फिर से छींक आ गई। आह, आछू, और धूम! स्ट्राइपी की पूंछ गुलाबी हो गई। स्ट्राइपी ने पीछे मुड़कर देखा और हैरानी से बोला, अरे, अब मैं रुई के गुब्बारे जैसा लग रहा हूं। दोनों हंसने लगे और उस दिन के बाद निब्बल्स को जंगल में जादुई छींक वाली गिलहरी के नाम से जाना जाने लगा।